अल्लाम इंसान फितरतन एक सियासी जानवर है अपनी मुतुरात खुराक रिहाइश मुबाशरत दिफा और इस तरह की वजुहत से इसे दूसरों के साथ रहना पड़ता है इन जरूरियात को पूरा करने की कोशिश के दौरान मर्दों और औरतों को काम और एक दूसरे के माबिन तावन और मुकाबला करना पड़ता है और यहाँ तक कि एक दूसरे के साथ तस्दम भी हो सकता है जिसके नतीजे में मुख्तल जहतों के मसाइल पैदा होते हैं सबसे अहम मसाइल में से इंसान की बुनियादी जरूरिया को पूरा करने के लिए इंसानी सरगर्मियों और ताल्लुक को मनजम करना है और तान को फ़रोग देना और लोगों के दरमियान पैदा होने वाले तनाजात को रोकना ताकि इंसानी जिंदगी और माशरा बेहतर खुशगवार और ज्यादा नतीजा खेज हो ये मसला वाकई बहुत अहम है अगर इससे सही तरीके से ना निमटा जाए तो इंसानी जिंदगी और माशरा तबाही से दो चार होता है जिसके नतीजे में ना ख़त्म होने वाले तनाजात अनारकी बदहाली गुरबत और यहाँ तक के तमाम समाजी जिंदगी का खात्मा हो जाता है लेकिन अगर इसे सही तरीके से हल किया जाए तो अमन फरावानी और तरक्की होगी इसके मुताबिक हर माशरे को ऐसे इदारों कवानी और अख्तियार या ताकत रखने वाले मर्द जन का होना जरूरी है जिनसे तमाम सरगर्मियों को मनजम किया जा सके और इसमें रहने वाले तमाम अफराद और गिरोहों के तालुक और मफादात को अहमियत दी जा सके एक ऐसा माशरा जो कवानीन और अख्तियार या ताकत के हामिल मर्दों और औरतों के जरिए मुनजम होता है वो सियासी तौर पर मुनजम माशरा होता है यानि इसमें कुछ सियासी निज़ाम मौजूद है इलमे सियासियात Terima kasih telah menonton इसे सियासी तौर पर मुनजम माशरे सियासी निज़ाम या रियासत का इलम या मुता है यह इस सियासी अमल या हुकूमत करने के अमल में मर्दों और औरतों का मुताला है ये सियासी मामला और वाकयात के मुताला के लिए साइंसी तरीक़ेक का इतलाक है इस मालूमात से हम ये नतीजा अक्स कर सकते हैं कि इंसान एक दूसरे के साथ काम करने और ताउन करने का मोहताज है जिसको मुआरे में अमलन मुमकिन बनाने के लिए कवानी इदारे और हुकूमत चाहिए ऐसा मुआरा सियासी तौर पर मुनजम माशरा कहलाता है और ऐसे सियासी मुनजम माशरे के मुताला को इलम सियासियात कहा जाता है शुक्रिया